आप में हिम्मत बताओ है भाई, तो इसमें ये कट बताओ, करने पर क्या इसे निकलेगा? कट करने के बाद पंच निकलेगा या पंच या निकलेगा? केक? जिनको लगता पंच है इसके वाले अंदर पंच निकलेगा, लाइक कर वह लोग कमेंट लाइक में करके ए कमेंट में लिखे, ए लिखे, और और जिनको केक वाले लगता है लाइक इसके करके अंदर कमेंट केक में है बी वह लिखे। सब्सक्राइब करके कमेंट चलो में भाई बी देखते लिखे। हैं क्या चलो निकलता है। काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी फाइनली को आप सभी लोग लाइक करते आप भी लोगों ने हैं। आज मैच देखते हैं वहाँ के लिए वीडियो को कौन लाइक कौन लाइक सब्सक्राइब करके कर और दीजिएगा चैनल भाई। सब्सक्राइब करके कमेंट में यह वाला इमोजी सेंड करता है। देखिए भाई दोस्तों, क्या निकलेगा। हेतु केक था फाइनली जिसका भाई जवाब केक सही निकला, था। सब्सक्राइब कमेंट फॉलो। कीजिए।